students, good morning. Class 7th, next chapter is rational number. In this topic, specially, we will discuss about the rational numbers. Simplest form of rational number, then properties of rational number. So first of all, in the number system, we learn various type of number, and the first of all, we discuss about the natural number, those number which start from 1, 2, 3 and so on. Complete positive number start from 1, 2, 3 and so on. These are known as natural number. Then we discuss about the whole number. If 0 is included to the whole number, natural number, then these are known as whole number. Then we discuss about the integer. Integer means all positive integer, all negative integer, including 0. These are known as integers. And now we will discuss rational number. So first of all, we will define what is rational number. So when we have given any two integer, and if the integer are written in the form of division, where the denominator is not equals to 0, then such number is known as rational number. For example, if I took one integer 3, if divided by another integer 2, then this 3 by 2 is a rational number. Similarly, let us suppose one integer is minus 1, another integer is 7, then minus 1 upon 7 is also a rational number. For example, one integer is minus 5, another integer is minus 7, then the division of these two, minus 5 upon minus 7, that is 5 upon 7. This is also a rational number. So what is basically rational number? If we have given two integer, then the division of these two integer is known as rational number. But there is a specific condition that this denominator should not be equals to 0. Denominator kabhi bhi 0 nahi hona chahiye. So how we will define? अब अपन मान के चलते standard definition के लिए कि p कोई number है, q कोई दूसरा number है, but ये दोनों integer है. p भी एक integer है, मतलब positive integer हो सकता है, negative हो सकता है, zero भी हो सकता है p. q भी कोई integer है, positive negative, लेकिन q zero नहीं हो सकता है. तब p और q अगर दो integer है, तब p upon q form में लिखा जा सकने वाला every number will be termed as a rational number. Condition है कि q zero नहीं होना चाहिए. This is the definition of rational number, and it's very very important topic. That's why I am putting a little bit pressure here कि you should understand the concept. चलिए अपन डेफिनेशन लिखते हैं. रैशनल नंबर क्या होता है, मैंने आपको समझा दिया, इसी को वर्ड फॉर्म में लिखना कि लेट पी एंड क्यू बी द टू इंटीजर. अब देखो, जब मैं इंटीजर वर्ड लिखता हूं तो ये पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, और जीरो, इनमें से कोई भी नंबर हो सकता है. सो लेट पी एंड क्यू be the two integer, then a number of the form p upon q, where q should not be equals to 0, is known as a rational number. So this is the definition कि p कोई एक integer है, q कोई दूसरा integer है, ठीक है. और then p upon q form में, this p upon q यानी numerator upon denominator format में लिखा जा सकने वाला every number एक rational number होगा.
कंडीशन है कि q जीरो नहीं होना चाहिए. फॉर एग्जांपल जैसे 1 upon 2 एक रैशनल नंबर है, 3 upon 5 एक रैशनल नंबर है, 6 upon minus 2 एक रैशनल नंबर है, 9 upon 3 एक रैशनल नंबर है, ओके, minus 7 upon 11 एक रैशनल नंबर है, minus 49 upon 89 भी एक रैशनल नंबर है. सो इन सारे नंबर में आप क्या देख रहे हैं कि देखो न्यूमरेटर एक इंटीजर है, डिनोमिनेटर भी इंटीजर है, बट कहीं पे भी डिनोमिनेटर जीरो नहीं आ रहा है. और ध्यान रखिए डिनोमिनेटर जब भी किसी भी नंबर का अगर जीरो होता है तो ये नंबर इनफाइनाइट के बराबर होता है, इसको लिखते हैं अनडिफाइंड. ऐसी टर्म अभी तक मैथ्स में कहीं पे भी डिफाइंड नहीं है. ध्यान रखिएगा 0 upon 1 भी एक रैशनल नंबर है क्योंकि न्यूमरेटर 0 हो सकता है लेकिन डिनोमिनेटर कभी भी 0 नहीं हो सकता है. सो होप रैशनल नंबर इज क्लियर. नाउ सबसे पहले हम लेंगे कि कुछ जो फैक्ट है रैशनल नंबर से रिलेटेड वो फैक्ट्स हम नोट करेंगे कि किस किस नंबर को हम रैशनल नंबर के रूप में, क्योंकि अपन ने नंबर सिस्टम में बहुत सारे नंबर पढ़ रखे हैं. तो जो कुछ मैथमेटिकल फैक्ट हैं उनको हम यहां देखेंगे. सबसे पहला फैक्ट है कि एवरी नेचुरल नंबर, एवरी फैक्ट, फैक्ट क्या है, कुछ तथ्य ऐसे हैं जिनको हम याद रखेंगे. एवरी एवरी होल नंबर और एवरी नेचुरल नेचुरल नंबर, एवरी नेचुरल नंबर, और अगर मैं इसमें जीरो मिला दूं नेचुरल नंबर में होल नंबर हो जाएंगे, तो एवरी नेचुरल नंबर एंड एवरी होल नंबर, होल नंबर इज ऑलवेज ऑलवेज का स्टैंडर्ड सिंपल है, ऑलवेज वर्ड लिखे चाहे ऐसे भी लिखे क्रॉस कर ले इसको भी ऑलवेज करते हैं. एवरी नेचुरल नंबर एंड एवरी होल नंबर इज ऑलवेज रैशनल नंबर. शॉर्ट फॉर्म में रैशनल नंबर को आर डॉट एन ओ लिखेंगे हम, रैशनल नंबर. अब देखिए हमने कहा कि 1, 2, 3 ये क्या है, नेचुरल नंबर है. इसका डिनोमिनेटर में 1 upon 1 लिख सकता हूं तभी यही रहेगा, 2 upon 1 लिख सकता हूं, 3 upon 1 लिख सकता हूं, तो ये रैशनल नंबर. अब ये देखो 1, 2, 3 क्या थे, नेचुरल नंबर थे. अगर मैं इसमें 0 इंक्लूड कर देता तो ये तो होल नंबर बन जाती है क्योंकि नेचुरल नंबर तो 1 से चालू होते हैं, होल नंबर कहां से चालू होते हैं, 0 से. ठीक है, तो 0 को भी मैं 0 upon 1 लिख सकता हूं, तो क्या हुआ एवरी नेचुरल नंबर भी एक रैशनल नंबर है और एवरी होल नंबर इज आल्सो ए रैशनल नंबर. दिस इज द फर्स्ट फैक्ट. सेकंड फैक्ट है कि जो मैंने बता दिया कि 0 इज आल्सो रैशनल नंबर बिकॉज 0 के नीचे अपन कोई भी इंटीजर. देखो दूसरा 0 इज आल्सो ए रैशनल नंबर. कैसे, देखो अपन 0 लिखो, 0 के नीचे मैं मान ले सकता हूं तभी 0 रहेगा, 0 upon 2 लिखूं तभी 0 रहेगा, 0 upon 5 लिखूं तभी 0 रहेगा, 0 upon 7 लिखूं तभी 0 रहेगा, 0 upon 9 रखूं तभी 0 रहेगा. तो 0 को मैं किसी भी नंबर से डिवाइड करूं इसकी वैल्यू तो वैसे 0 के बराबर ही होगी. तो ये जो 0 upon 1 जो फॉर्मेट है, लिखने का जो तरीका है, ये जो आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है, दिस स्ट्रक्चर इज अ रैशनल नंबर. मतलब 0 के नीचे कोई भी नंबर लिखो वो हमेशा रैशनल नंबर, तो 0 इज रैशनल नंबर. नाउ नेक्स्ट जो है एवरी इंटीजर, देखो एवरी इंटीजर इज आल्सो अ रैशनल नंबर. एवरी इंटीजर जैसे मैंने कहा कि जैसे रियल नंबर लाइन की बात करें, सॉरी जहां पर सारे इंटीजर को रिप्रेजेंट करते हैं कि कोई नंबर लाइन है 0, 1, 2, 3 -1, -2, -3 ये रियल नंबर लाइन बोलते हैं अपन. ठीक है, इन नंबर के बीच में भी बहुत सारे नंबर, ये भी अपन ने पढ़ा था कि जैसे 0 और 1 के बीच में 1/2 होता है, 1/2 क्या है, ये एक रैशनल नंबर है. 1 और 2 का जो मिड नंबर होगा 3/2 वो एक रैशनल नंबर है. ये अपन रिप्रेजेंटेशन में पढ़ेंगे. तो मैं ये कह रहा था कि पॉजिटिव इंटीजर या नेगेटिव इंटीजर कोई भी नंबर लिया, जैसे -3 लिया तो -3 upon 1 लिख सकते हैं, ये भी एक रैशनल नंबर.
plus 2 liya formal likh diya ye bhi rational number to every integer is also a rational number okay in general sometimes we say ye kuch fact the in effect se nayi cheez apan nikal rahe hain jo apan ne choti classes mein dekha hai dekhi ki जैसे एक अपन एग्जांपल लेते हैं कि जैसे ये एक सर्कल है क्या है इधर देखिए बोर्ड पे ये एक सर्कल है ठीक है कितने सर्कल वन सर्कल कितने न्यूमेरिकल क्या लिखूंगा वन सर्कल अगर मैं सेंटर से एक ऐसी लाइन निकालूं जो इसकी सेंटर से निकल रही है ये इसका क्या है डायमीटर हो गया ये सर्कल को कितने पार्ट में डिवाइड कर दिया टू पार्ट में डिवाइड कर दिया एक सर हाफ सर्कल ऊपर हो गया हाफ नीचे दोनों को वापस कंबाइन करूंगा तो एक ही सर्कल बनेगा अब मैं ये बताना चाह रहा हूं कि ये जो सर्कल इज डिवाइडेड इन टू पार्ट तो मैथमेटिकली इस पोर्शन को जिसको मैं सेकंड पोर्शन कहता हूं इसको क्या लिखूंगा ये वाला पोर्शन में एक सर्कल का आधा है और ये जहां स्टार लगा रहा हूं ये भी क्या है उसी सर्कल का आधा पार्ट है इसको भी मैं मैथमेटिकली तो 1/2 लिखूंगा तो ये जो 1/2 है ये क्या है दिस 1/2 इज हाफ ऑफ 1 मतलब ये 1/2 क्या है टोटल का हाफ है ठीक है अब मैं कहूं कि एक मेरे पास कोई स्क्वायर है जिसकी चारों साइड बराबर है और मैं इसके सेंटर में भी एक लाइन ड्रॉ कर दूं दूसरे इसमें वर्टिकल भी एक लाइन ड्रॉ कर दूं तो ये तो वर्टिकल थी ये सेंटर अब देखो ये वाला जो पार्ट है कौन सा ए स्क्वायर का अब ये जो आपको सेडेड पोर्शन दिख रहा है ये क्या है 1/4 है किसका टोटल का तो ये जो 1/2 और 1/4 ये क्या है किसी होल नंबर के पार्ट हैं जिनको हमने छोटी क्लासेस में पढ़ा कि ये फ्रैक्शंस हैं क्या है ये फ्रैक्शंस हैं तो फ्रैक्शन भी क्या है एक प्रकार से किसी नंबर को न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर फॉर्म में जो लिख रहे हैं वो एक फ्रैक्शन है लेकिन थोड़ी देर पहले तो अपन कह रहे थे कि 1/4 तो एक रेशनल नंबर है 1/2 भी एक रेशनल नंबर है क्योंकि ये पीएफ और क्यूब फॉर्म में लिखा हुआ तो क्या फ्रैक्शन ही रेशनल नंबर है यस एवरी फ्रैक्शन इज ए रेशनल नंबर बट एवरी रेशनल नंबर इज नॉट ए फ्रैक्शन समझ में आ रहा तो जिन नंबर को सिंपल भाषा में देखो अपन क्लास 7th में आ गए अपन स्टैंडर्ड चीजें पढ़ रहे हैं छोटी क्लासेस में अपन कहते थे कि इस प्रकार के नंबर को फ्रैक्शन तो अपन ने क्लास 3rd में भी पढ़ा था किसी भी नंबर का जैसे 1/2 क्या है होल का पार्ट 1/4 क्या ये भी होल स्क्वायर का पार्ट है समझ में आ रहा तो दूसरी भाषा में अपन बहुत जनरल लैंग्वेज में कभी पढ़ते हैं कि ऐसा नंबर जिसको अपन न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर फॉर्मेट में लिखते हैं वो क्या है न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर फ्रैक्शन है और मैंने कहा कि p अपॉन q ये भी तो p अपॉन q में p न्यूमरेटर है q डिनोमिनेटर है तो क्या p अपॉन q भी एक फ्रैक्शन है यस न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर फॉर्मेट भी एक फ्रैक्शन है लेकिन मैं आपको यह बताना चाह रहा हूं कि दो वर्ड है एक है रेशनल नंबर दूसरा है फ्रैक्शन सिंपली फ्रैक्शन इज आल्सो रिटन इन न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर फॉर्मेट एंड रेशनल नंबर इज आल्सो रिटन इन न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर क्योंकि p अपॉन q फॉर्मेट जो अपन लिख रहे हैं कि भाई p कोई इंटीजर है q दूसरा इंटीजर है तो ये p अपॉन q में p न्यूमरेटर है q डिनोमिनेटर है तो ऐसे फॉर्मेट को अपन रेशनल नंबर बोलते हैं और मैं कहूं कि 1/2 कोई एक फ्रैक्शन है जिसका न्यूमरेटर क्या है 1 डिनोमिनेटर क्या है 2 ये भी तो p अपॉन q फॉर्म में है लेकिन यहां जो p और q है वो डिफरेंट है कैसे कि अब इसको यू समझे आप सबसे पहले कि एवरी फ्रैक्शन इज अ रेशनल बट एवरी रेशनल इज नॉट अ फ्रैक्शन ये लाइन लिखे आप एवरी फ्रैक्शन इज अ रेशनल नंबर बट एवरी रेशनल नंबर इज नॉट ए फ्रैक्शन ये चीज मैं आपको यहां समझाना चाह रहा हूं देखिए फ्रैक्शन में क्या होता है फ्रैक्शन में न्यूमरेटर और जो डिनोमिनेटर होता है न्यूमरेटर डिनोमिनेटर ये हमेशा होल नंबर होते हैं क्या होते हैं होल नंबर क्या होते हैं
whole number, ये positive quantity के लिए fraction हमेशा positive quantity के लिए define होती है. हमने कहा कि एक circle है, तो मैं ये थोड़ कह सकता हूँ कि minus circle है ये. Circle तो कोई कोई area है, मैं circle चाहे छोटा भी बनाऊंगा तो भी ये कुछ न कुछ area को include करेगा. Area कभी negative नहीं हो सकता है. ऐसे ही मैंने कहा कि ये square है, तो ये square भी कुछ न कुछ area bound कर रहा है. है ना, तो ये पॉजिटिव क्वांटिटी, ये पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव क्वांटिटी. अब इस पॉजिटिव क्वांटिटी का कोई भी मैं एक हिस्सा लेता हूं, मैं 1/2 लेता हूं या मैं जैसे 1/4 ले लेता हूं, तो वो भी एक पॉजिटिव क्वांटिटी होगा. तो दिस फ्रैक्शन जो है ये होल का है, कि जहां न्यूमरेटर डिनोमिनेटर होल नंबर में से कोई एक नंबर होगा. मीनवाइल रैशनल नंबर में जो न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर है, फॉर्मेट दोनों का एक जैसा ही है. ये जो p और q है, ये पॉजिटिव भी हो सकते हैं, ये नेगेटिव भी हो सकते हैं. दोनों पॉजिटिव हो सकते हैं, दोनों नेगेटिव हो सकते हैं, एक नेगेटिव हो सकता है. लेकिन कंडीशन है कि डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए. डिनोमिनेटर यहां कभी भी जीरो नहीं होगा. इसलिए हमने कंक्लूजन निकाला कि एवरी फ्रैक्शन इज अ रैशनल, हर एक फ्रैक्शन एक रैशनल नंबर. कोई सी भी फ्रैक्शन लिख दो आप. मैंने कहा कि आपके पास क्या था, एक स्टिक थी. क्या थी? एक स्टिक थी. इस स्टिक के मैंने 7 इक्वल पार्ट कर दिए. क्या कर दिए? 7 टुकड़े कर दिए. 1, 2, 3, 4, 5, 6 और ये 7 टुकड़े कर दिए. अब मैंने कहा कि ये वाला जो पार्ट है टोटल का कितना है, तो 1/7. इन दोनों को मिला दिया मैंने कि टोटल का कितना है, तो मैं 2/7. तो ये जो 1/7 और 2/7 है, ये पार्ट है इसके होल बन के एक ही स्टिक. So every fraction is a rational, but every rational number is not a fraction. This thing is clear? So this was about the rational number, कुछ उसके fact, इसका representation. Now, अब अपन कुछ standard चीजें पढ़ेंगे. सबसे पहले standard form of a rational number. अब standard form of rational number का मतलब क्या है? इसको लिस्ट फॉर्म में बोलते हैं, स्टैंडर्ड फॉर्म. जैसे मैंने कोई एक रैशनल नंबर लिखा, जैसे 3/9, ये रैशनल नंबर है. अब इसको मुझे स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है, तो मैं इसको कंपेयर करूं p/q से, जहां p न्यूमरेटर है, q डिनोमिनेटर है. तो p एंड q का अगर मैं हाईएस्ट कॉमन फैक्टर एलसीएफ निकालूं, वो अगर 1 के बराबर हो, तो वो स्टैंडर्ड फॉर्म होगा. इसका मतलब सीधी भाषा में कि मैं ये 3 की टेबल में नहीं आ रहा. 3 1 3 और 3 3 9. अब देखो ये कौन सा 3/9 था, वो 3 1 3 3 3 1/3 हो गया. ठीक है, तो 3/9 और 1/3 में क्या कोई डिफरेंस है? यस, ये एक रैशनल नंबर है, ये भी एक रैशनल नंबर है. लेकिन ये जो 1/3 है, इसका स्टैंडर्ड फॉर्म है. किसका? 3/9 का स्टैंडर्ड फॉर्म. अब स्टैंडर्ड फॉर्म का क्या मतलब हुआ? कि कोई भी रैशनल नंबर में जो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर है, वो अगर किसी पर्टिकुलर नंबर की टेबल में आ रहे हैं, अपनी भाषा में 7वीं क्लास के अकॉर्डिंग बता रहा हूं, टेबल में आ रहे हैं, तो हम उनको पहले डिवाइड करेंगे. और एक ऐसा फॉर्मेट आ जाए जब मैं आगे और डिवाइड नहीं कर सकता हूं. जैसे अब 1/3 को मैं और आगे डिवाइड करूं, तो क्या डिवाइड करोगे? फ्रैक्शन में नहीं लाना, p/q फॉर्म में ही रखना है. तो आप क्या करेंगे? इसको आगे डिवाइड नहीं कर सकते. अब देखो 1 और 3, अब जो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर है, इसका सेकेंड जो फॉर्म है, उसका हाइएस्ट कॉमन फैक्टर कितना है? 1 है. समझना है? ऐसे ही मैं लिखूंगी 16/4. ये कोई दूसरा रैशनल नंबर है, न्यूमरेटर आपका 16 है, डिनोमिनेटर आपका क्या है? 4 है. ये एक रैशनल नंबर है, लेकिन ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है. क्यों? क्योंकि ये 4 की टेबल से कट जाएंगे. 4 1 4 4 4 16. अब ये जो 4/1 है, ये स्टैंडर्ड फॉर्म है. समझना है? ऐसे ही मैं जैसे 10/50 लिखूं, 10 एक रैशनल नंबर है, 50 भी एक रैशनल, सॉरी 10 एक इंटीजर है, 50 भी एक इंटीजर है. 0 से 0 सीधा कट रहा. अब देखो 1/5, ये 1/5 है, ये 10/50 का स्टैंडर्ड फॉर्म है, या इसको लिस्ट फॉर्म भी बोलते हैं. लिस्ट फॉर्म, ओके, स्टैंडर्ड फॉर्म, लिस्ट फॉर्म. ठीक है, तो किसी भी रैशनल नंबर का स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब समझना है कि उसको इस तरीके से डिवाइड करना कि फाइनल जो है उसमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का एलसीएफ 1 बन जाए.
मतलब वो आगे और डिवाइड नहीं हो सकता। एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे माना कि आपके पास 120 अपॉन 90 है। अब देखो ये रैशनल नंबर है लेकिन ये लिस्ट फॉर्म नहीं है, स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, जीरो से जीरो कट जाएगा। ये देखो तीन की टेबल में 3 3 जाना है 3 4 4 अब ये जो 4 अपॉन 3 देखो अब 4 अपॉन डिवाइड नहीं कर सकते हैं इसको और नहीं कर सकते क्या मतलब अब मैं पूछूं कि 4 के फैक्टर कौन कौन से हैं तो 1 2 4 3 के कौन कौन से फैक्टर तो 1 और 3 खुद ही अब बताओ लोन में कॉमन फैक्टर कौन सा है 1 तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कितना हुआ 1 होगा इसका मतलब इनका एचसीएफ कितना है 1 हो गया तो जब P/Q फॉर्म का HCF अगर 1 के बराबर है तो ऐसा कहलाता है स्टैंडर्ड फॉर्म कहलाता है। सो किसी भी रैशनल नंबर को स्टैंडर्ड फॉर्म में अपन कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ अ रैशनल नंबर। अब देखो एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होता है बेटे, एब्सोल्यूट वैल्यू का मतलब अपन ने पहले पढ़ा था किसी भी नंबर का इंटीजर का एब्सोल्यूट, जैसे 2 का एब्सोल्यूट क्या होता है 2, -2 का भी एब्सोल्यूट क्या है 2, -5 का एब्सोल्यूट क्या है +5, -7 का एब्सोल्यूट क्या है +7। तो एब्सोल्यूट का मतलब पॉजिटिव वैल्यूज है। अब मैं कहूं कि -1 अपॉन 2 है ये तो रैशनल नंबर है, इसका एब्सोल्यूट क्या होगा +1/2। -3 अपॉन 7 का एब्सोल्यूट कितना होगा +3 अपॉन 7। तो एब्सोल्यूट वैल्यू इज व्हाटएवर रैशनल नंबर इज गिवन वी हैव टू राइट ऑलवेज इट्स पॉजिटिव वैल्यू। ओके नाउ नेक्स्ट है इक्विवेलेंट रैशनल नंबर। अब इक्विवेलेंट रैशनल नंबर का मतलब क्या है, जैसे एक कोई रैशनल नंबर दे रखी 1/2, इसकी मुझे 5 इक्विवेलेंट रैशनल नंबर लिखनी है। तो इक्विवेलेंट रैशनल नंबर लिखने के लिए अपन क्या करेंगे बेटे, देखो इक्विवेलेंट रैशनल नंबर जो भी रैशनल नंबर दे रखा है आप 1000 इक्विवेलेंट रैशनल नंबर लिख सकते हो। कैसे, जो रैशनल नंबर दे रखा है उसके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में आपको सेम नंबर से डिवाइड करना। जैसे मैंने 2 से ऊपर नीचे डिवाइड किया तो 2/4 हो गया। अब मैं 1/2 को ऊपर नीचे 3 से मल्टीप्लाई करूं तो 3/6 हो जाएगा। 1/2 को मैं 4 से ऊपर नीचे डिवाइड करूं तो 4/8 हो गया। 1/2 को अगर मैं 5 से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करूं तो 5/10 हो गया। ये जो 2/4 3/6 4/8 5/10 ये सारी इक्विवेलेंट रैशनल नंबर है। तो इक्विवेलेंट अगर रैशनल नंबर निकालना तो अपन क्या करेंगे, गिवन रैशनल नंबर को न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में सेम नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे। और मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर में। अब ये इक्विवेलेंट तो लिखेंगे कैसे, देखो 1/2 बराबर 2/4 बराबर 3/6 बराबर 4/8 बराबर 5/10। ये सारी जो रैशनल नंबर है ये क्या है आपकी इक्विवेलेंट रैशनल नंबर है। नाउ वन मोर आर्टिकल, किसी भी रैशनल नंबर को रियल नंबर लाइफ पर कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, इसके बाद अपन एक्सरसाइज के सवाल करेंगे। सो रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ रैशनल नंबर ऑन नंबर लाइन। नंबर लाइन आप जानते हैं, अपन ने पढ़ा था कि कोई भी एक नंबर लाइन ड्रॉ करें, सेंटर पार्ट 0, राइट में एक एक यूनिट पे 1 2 3 4, लेफ्ट में -1 -2 -3 -2। ये क्या है नंबर लाइन है। नंबर लाइन का मतलब जिस पर अपन ने पॉजिटिव और नेगेटिव सारे इंटीजर को अपने रिप्रेजेंट कर दिए। अब इसको रियल नंबर लाइन कैसे बोलेंगे कि अभी तो देखो 0 एक कंप्लीट इंटीजर है, 1 दूसरा कंप्लीट इंटीजर है, 2 तीसरा कंप्लीट है, फिर 3 चौथा है, इधर -1 है, -2 -3 -4। ये नंबर पे ये पॉइंट 0 को बता रहा है, ये 1 को, ये 2 को, ये 3 को, ये माइनस। लेकिन इन पॉइंट के बीच में भी 1000 पॉइंट्स और हैं जिनको भी अपन किसी नंबर से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे 0 और 1 के बिल्कुल बीच का नंबर निकालना है, दो नंबर एक 0 है दूसरा 1, इनके बिल्कुल बीचों बीच का नंबर निकालना है सेंटर, तो अपन क्या है दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड कर देंगे। 0 + 1 = 1 और 2 = 1/2। अब ये 1/2 किसको बता रहा है, 0 और 1 के बिल्कुल सेंटर में, तो बिल्कुल सेंटर में एक पॉइंट लगा दो, इसको कह दो ये 1/2।
अब मैं कहूं कि 0 और 1 by 2 वाले पॉइंट के बिल्कुल बीच में भी एक और पॉइंट निकाल दूं, तो मैं 0 और 1 by 2 को 0 को 1 by 2 में ऐड करूंगा, उसे डिवाइड कर दूंगा। अब देखो 0 में कोई भी नंबर ऐड करो तो नंबर तो वही देगा 1 by 2 upon 2। अब देखो 1 upon 2 को मुझे किससे डिवाइड करना, 2 से। ये देखो इधर देखो, ये न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर है, ये होल डिनोमिनेटर है जिसका डिनोमिनेटर ये है, इसको मैं 2 अपॉन 1 ले सकता हूं। अब न्यूमरेटर में भी न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर और डिनोमिनेटर में भी न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर, तो डिनोमिनेटर को रेसिप्रोकल करके अपन मल्टीप्लाई करते हैं, तो न्यूमरेटर का 1 / 2 दे देते हैं, इसको मैं उल्टा करके मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना आ जाएगा, ये 1 / 2। अब देखो 1 को 1 से 1, 2 को 2 से 4, तो ये 1 / 4। ये जो पॉइंट है 1 / 4, ये कोई दूसरा रैशनल नंबर है। तो इस तरीके से अपन बहुत सारे रैशनल नंबर निकाल सकते हैं। एक और एग्जांपल देता हूं, जैसे मैं कहूंगी 1 और 2 के बीच में कोई रैशनल नंबर निकालो, तो मैं 1 और 2 को जोड़ूंगा और 2 से डिवाइड कर दूंगा, 1 और 2 3 / 2। अब देखिए ये 3 / 2 एक और रैशनल नंबर आएगा। अब मैं कहूंगी 2 और 5, 3 के बीच में कोई नंबर निकालो, तो मैं 2 और 3 को ऐड करूंगा और 2 से डिवाइड कर दूंगा, तो ये 5 / 2। 5 / 2 को सिंपल ही अपन क्या लिखते हैं, पूरे डेसिमल 5 लिखते हैं ना, तो ये किसको बता रहा, 5 / 2। अब ये पॉइंट 5 / 2 को बता रहा, ऐसे ये पॉइंट -1 / 2 को बताएगा, ये -3 / 2 को बताएगा, ये -5 / 2 को बताएगा। तो थाउजेंड्स और ऐसे नंबर है जो इनकंप्लीट नंबर के बीच में भी एग्जिस्ट कर रहे हैं। अब अगर ऐसे नंबर अपन इस नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करते हैं, पहले तो नंबर लाइन बोल देते, अब इस पर अगर ऐसे रैशनल नंबर को भी मैं इस लाइन पे अगर रिप्रेजेंट कर दूं, तो ये लाइन अब क्या कहलाएगी, रियल नंबर लाइन, रियल नंबर लाइन। ओके, फैमिली ऑफ मैथमेटिक्स मतलब नंबर सिस्टम का अगर अपन परिवार की बात करें, जैसे अपना परिवार होता है मम्मी पापा दादा दादी भैया चाचा चाची, ये सब अपना फैमिली मेंबर हैं। ऐसे ही अपन कहें कि नंबर कितने हैं दुनिया में, मैथमेटिक्स में कितने नंबर है, उनकी फैमिली बनाओ हैं, और दीपावली में सबको बुलाओ सेलिब्रेशन करने के लिए, ये रियल नंबर लाइन मिल जाएंगे सारे के सारे एक साथ, समझना आ गया, सो दिस इज रियल नंबर लाइन। चलिए अब अपन एक्सरसाइज की तरफ मूव करते हैं थोड़ा सा, क्या क्या क्वेश्चन अपन एक्सरसाइज में दे रखे। देखो पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है विच ऑफ द फॉलोइंग आर रैशनल और नॉट ए रैशनल नंबर। बहुत ही ओरल क्वेश्चन है और बहुत छोटे लेवल का क्वेश्चन है। देखो रैशनल नंबर क्या होते हैं, ऐसे नंबर जिनको अपन पी अपॉन क्यू फॉर्म में लिखते हैं वो रैशनल नंबर है। तो देखो माइन 2 / 3 माइनस 3, क्या ये रैशनल नंबर है, यस, ये पी अपॉन क्यू फॉर्म है, जहां क्यू शुड नॉट बी इक्वल टू 0, क्यू 0 नहीं है, सो दिस इज अ रैशनल नंबर फर्स्ट। Then, second, second, 7 / 8, ये भी p upon 2 form में, ये भी एक rational number है। फिर -8 / 15, ये भी p upon 2 form में है, ये भी एक rational number है, ठीक है। फिर 0, 0 को 0 upon लिख सकते हैं, ये भी एक rational number है, okay? Then -7 / -18, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, 7 / 18, ये भी एक रैशनल नंबर है। 0 / 3, ये भी एक रैशनल नंबर है। 5 / 0, देखिए डिनोमिनेटर 0 नहीं होना चाहिए, या तो डिनोमिनेटर 0, तो ये रैशनल नंबर नहीं है। देन 0 / 0, 0 / 0 तो डिफाइंड ही नहीं होता है, नॉट डिफाइंड, Not defined, so this is also not a rational number. तो question number first में केवल G और H ऐसे number है जो rational number नहीं है। Question number second, एक question और कर लेते हैं। Question number second, बहुत ही oral question है, first part. ये कह रहा है कि express the following in P by Q form. पहला number है 4, 4 अपन मान ही सकते हैं, तो ये rational number है। देखो B, B में दिया हुआ है
2 write 1 upon 5. ये देखो mixed fraction है 5 को multiply करेंगे 2 से 10 plus 1 11 upon 5. ये एक rational number है. Yes, rational number है. फिर C जैसे minus 8 दे रखा है तो minus 8 upon 1 लिख सकते हैं. ये भी एक rational number है.